कुंवारी लड़कियों को कितनी देर तक चोदने पर वह संतुष्ट हो जाती है? सही जवाब होगा 15 से 20 मिनट में। आपका दूसरा सवाल है, औरत चुदवाने से पहले अपने बुर में सरसों का तेल क्यों लगाती है? सही जवाब होगा आराम से अंदर जा सके इसलिए। आपका तीसरा सवाल है, कौन सी लड़कियां करते समय ज्यादा देर तक करने के लिए बोलती है? सही जवाब होगा बड़ी उम्र की लड़कियां। आपका चौथा सवाल है, औरतें किस उम्र में संभोग करना छोड़ देती है? सही जवाब होगा कम से कम 45 की उम्र में। आपका पांचवा सवाल है, कैसे चौदने से भाभी का भी चीख निकलने लगती है? सही जवाब होगा टांगों को उठाकर करने से।